Hello everyone, welcome to Kenny's Educare, a group of Kenny Solutions. From the last three lectures we are studying about heredity and variation, right? And then in the last lecture we studied about Mendel's principle of heredity, and this is the most accepted heredity principle. Okay, so I just taught you some basic concept about how the monohybrid cross takes place. Today we will just start with each and every concept, each and every term which is included in Mendel's principle. Okay, so ready guys? So these are the seven basic principle or seven characteristics on which Mendel was doing his experiment on. And you need to remember ki Mendel was studying about the shape of the seed, whether it is round or wrinkled, color of the seed, whether it is yellow or green, color of the flower, whether it is purple or white, shape of the pod, whether it is inflated or constricted, color of the pod, whether it is green and yellow, position of the flower, whether it is axillary or terminal, height of the plant, whether it is tall and dwarf. So I hope so everyone has written this table two times in the notebook, and now everyone knows the seven characteristics, whether which characteristics are dominant and which are recessive characters. Because you should know, if I ask you tell me the character or tell me the color of the pod which Mendel has given as dominant, so you should know the color of the pod is green if it is dominant and it is yellow if it is recessive. Okay, so you need to remember this. Now these are the seven characteristics, important characteristics, so a separate answer can be asked only on this characteristic. You need to write the characteristics of the Mendel's principle. Okay, now see, we saw an introduction to Gregor John Mendel, and we saw ki inka jo experiment tha, it was not recognized till 20th century, but after that, after the reconfirmation of the principle, ye inke jo experiment tha, it was named on his name itself. Okay, isliye isko kya bola jata hai, Mendel's principle of inheritance. Okay, now see, we saw ki human beings ke andar bhi kuch dominant and recessive characters hote hain. I hope so you have checked with all the family members whether they are dominant or recessive. Okay, then we just saw a basic concept about monohybrid cross, and we saw ki uske andar kya kya aata hai, phenotype, genotype, gametes, parental generation, first filial generation, second filial generation, right? Now today you will be knowing all the terms and you will be knowing how to do a cross. Okay, so see, मोनोहाइब्रिड क्रॉस में क्या होता है, दो पी प्लांट लिया जाता है सिर्फ एक कैरेक्टरिस्टिक के साथ. यहाँ पे फॉर एग्जांपल टेक द हाइट ऑफ द प्लांट, सो इट इज़ जस्ट वन सिंगल कैरेक्टरिस्टिक, इसलिए इसको क्या बोला है, मोनोहाइब्रिड क्रॉस. नाउ एक कैरेक्टरिस्टिक लिया है पर प्लांट दो होंगे, एक प्लांट कैसा होगा टॉल, दूसरा प्लांट कैसा होगा ड्रॉफ. ओके, नाउ सी, इसको ही हम क्या बोलते हैं, मोनोहाइब्रिड क्रॉस. नाउ पैरेंटल जनरेशन आपने उसमें देखा होगा, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय द टर्म पैरेंटल जनरेशन. इसमें हमने टॉल पी प्लांट लिया है एंड ड्रॉफ पी प्लांट लिया है, राइट? तो यहाँ पे जो हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखते हैं उसके अंदर दो पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, एक मेल एक फीमेल. ऐसे सेम यहाँ पे हम लोग टॉल पी प्लांट एंड शॉर्ट ड्रॉफ पी प्लांट के बीच में क्रॉस करवाएंगे एंड यू विल जस्ट सी कि व्हाट रिजल्ट यू विल गेट. ओके, see, hence this is a parent generation because these are the parents, right? इसलिए इसको क्या बोलते हैं, parental generation. Okay, Mendel referred to the top tall and dwarf plant as dominant and recessive characters respectively, right? We know tall character है तो it is a dominant character, dwarf plant है तो it is a recessive character, right? So the tall plant was referred to as dominant because all the plants in the next generation were tall. Now why it is called as dominant and why it is called as recessive? Because अगर dominant character होगा तो क्या होगा, next generation में जो भी plant होंगे they will be tall, पर अगर recessive character होगा तो वहाँ पर next generation में आपको वो characters देखने को नहीं मिलेंगे. Okay, see,
द टॉल प्लांट्स वर रिफर्ड टू एज डोमिनेंट बिकॉज सारे प्लांट्स नेक्स्ट जनरेशन में वर टॉल एंड द ड्वार्फ प्लांट वर रिफर्ड टू एज रिसेसिव बिकॉज रिसेसिव कैरेक्टर्स आगे के जनरेशन में नहीं दिखेंगे आपको दे विल नॉट अपियर इन द नेक्स्ट जनरेशन एट ऑल ओके एंड इस एक्सपेरिमेंट को हैज़ बीन रिप्रेजेंटेड बाई द पुनेट स्क्वेयर मेथड नाउ वॉट डू यू मीन बाई पुनेट स्क्वेयर मेथड सी इफ यू कैन सी दिस टेबल इसको हम क्या बोलते हैं पुनेट स्क्वेयर ओके रिमेंबर दिस मेंडल का प्रिंसिपल जो है उसको पुनेट स्क्वेयर मेथड से हम डिटरमाइन करते हैं ओके नाउ डिपेंडिंग अपॉन दिस ऑब्जर्वेशन ये जो ऑब्जर्वेशन था बिटवीन टॉल एंड ड्वार्फ प्लांट का क्रॉस मेंडल ने प्रपोज किया कुछ फैक्टर्स विच वर रिस्पॉन्सिबल फॉर द इनहेरिटेंस ऑफ द कैरेक्टरिस्टिक्स प्रेजेंट इन पेयर्स उनको पता चला कि जब पेयर्स में कैरेक्टरिस्टिक्स देखेंगे तो ही इनहेरिटेंस के कैरेक्टर्स समझ में आएंगे इनहेरिटेंस क्या होता है कौन से कैरेक्टर ट्रांसमिट हो रहे हैं उनके चाइल्ड के अंदर ऑफस्प्रिंग के अंदर राइट तो वैसे यहाँ पे कौन से कैरेक्टर्स ट्रांसमिट होंगे प्लांट्स के अंदर ओके एंड टुडे वी रिफर टू दिस फैक्टर्स एज जीन्स राइट हमें जीन्स ही मिलता है ना एज अ हेरिडिटरी कैरेक्टर फ्रॉम आवर पेरेंट्स सो द डोमिनेंट जीन्स आर डिनोटेड बाय द कैपिटल लेटर्स तो जो भी डोमिनेंट आप देखोगे टॉल है टॉल इज अ डोमिनेंट कैरेक्टर तो इट विल बी डिनोटेड बाय द कैपिटल लेटर एंड रिसेसिव कैरेक्टर्स दे आर डिनोटेड बाय स्मॉल लेटर्स वी नो ड्वार्फ इज अ रिसेसिव कैरेक्टर तो इट विल बी डिनोटेड बाय अ स्मॉल लेटर ओके नाउ एज जीन्स दे विल बी प्रेजेंट इन पेयर राइट इसलिए यहाँ पे जीनोटाइप में इफ यू सी पेयर्स में आपको जीन्स दिखेंगे TT एंड TT टॉल प्लांट्स दे विल बी डिनोटेड बाय कैपिटल T and dwarf plant by small t okay now during gametogenesis this genes they will separate from each other gametogenesis matlab kya gametes ka breakdown hona okay to jab gametogenesis process hoga to aap dekhoge gametes wale process mein the tt capital do t the they will separate and just a single t will come ओके गेमेटोजेनेसिस के वजह से क्या हो रहा है द टू टाइप्स ऑफ गैमेट्स वन कंटेनिंग फैक्टर टी एंड द अदर कंटेनिंग फैक्टर स्मॉल टी आर फॉर्म्ड ओके ये किस क्यों हुआ है इट इज़ बिकॉज ऑफ द गेमेटोजेनेसिस प्रोसेस ओके नाउ हियर इफ यू कैन सी द फर्स्ट फिलियल जनरेशन वी विल जस्ट गो विद द टर्म फर्स्ट फिलियल जनरेशन देन आई विल एक्सप्लेन यू दिस होल क्रॉस ओके सी फर्स्ट फिलियल जनरेशन क्या होता है इस एक्सपेरिमेंट के अंदर मेंडल ने ऑब्जर्व किया था कि जो भी प्लांट्स फर्स्ट फिलियल जनरेशन में मिल रहे हैं दे वर टॉल नाउ व्हाई टॉल इफ़ यू सी यहाँ पे हमने देखा फिनोटाइप क्या होता है फिनोटाइप इज़ द एक्सटर्नल अपीरियंस और द विजिबल कैरेक्टरिस्टिक्स विच यू कैन सी इन द प्लांट सपोज इफ द प्लांट इज टॉल यू कैन सी दैट द प्लांट इज ड्वार्फ यू कैन सी दैट राइट सो दैट इज़ द फिनोटाइप यू विल कॉल द विजिबल कैरेक्टर्स एज फिनोटाइप जीनोटाइप्स आप किसको बोलोगे पेयर ऑफ जीन्स जो रिस्पॉन्सिबल है बिकॉज फॉर दिस फिनोटाइप ठीक है सो द पेयर ऑफ जीन्स विच विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर द विजिबल कैरेक्टरिस्टिक उसको हम बोलते हैं जीनोटाइप ओके तो टॉल को हम TT से रिप्रेजेंट कर रहे हैं बिकॉज दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस फिनोटाइप ओके देन गैमेट्स क्या होते हैं बिकॉज ऑफ दिस गेमेटोजेनेसिस प्रोसेस हमने क्या देखा जो TT है दे विल सेपरेट एंड दे विल जस्ट फॉर्म अ सिंगल टी राइट तो इसको ही हम बोलेंगे गैमेट का फॉर्मेशन ओके बिकॉज ऑफ गेमेटोजेनेसिस प्रोसेस देन फर्स्ट फिलियल जनरेशन में हमें क्या मिला आफ्टर डूइंग द क्रॉसिंग ओवर टॉल एंड ड्वार्फ का जब क्रॉसिंग ओवर हुआ गेमेटोजेनेसिस के बाद वी गॉट अ स्मॉल टी कैपिटल टी फॉर टॉल एंड स्मॉल टी फॉर ड्वार्फ तो जब स्मॉल एंड टॉल एंड ड्वार्फ के बीच में क्रॉसिंग ओवर हुआ तो यू गॉट TNT एंड आई टोल्ड यू अगर एक कैपिटल एंड एक स्मॉल आपको पेयरिंग में दिखेगा कुछ भी कोई भी कैरेक्टर तो यू विल ऑलवेज गो विद द डोमिनेंट कैरेक्टर बिकॉज दैट डोमिनेंट क्यों बोल रहे हैं हम उसको बिकॉज दैट डोमिनेंट कैरेक्टर विल अपियर इन द नेक्स्ट जनरेशन पर अगर रिसेसिव कैरेक्टर है तो रिसेसिव कैरेक्टर नेक्स्ट जनरेशन में ट्रांसमिट नहीं होता ओके एंड दैट इज़ द रीज़न वी विल ऑलवेज गो विद द डोमिनेंट कैरेक्टर तो यहाँ पे TNT है तो वी विल राइट इट एज टॉल बिकॉज दैट विल बी ट्रांसमिटेड टू द चाइल्ड इसको ही हम क्या बोलते हैं फर्स्ट फिलियल जनरेशन तो पहले फिलियल जनरेशन में वेन डूइंग द क्रॉसिंग ओवर फॉर टॉल एंड ड्वार्फ वी विल गेट द प्लांट एज टॉल ओके तो सी फर्स्ट फिलियल जनरेशन वर टॉल बट ही रियलाइज दैट
tall plants of F1 generation were different from the tall plants of P1 generation? अब इन्होंने क्या देखा कि जो F1 generation and P1 generation के plants थे they were different because जो parents हैं F1 generation के they were tall as well as dwarf plants. Now where is P1 generation? This is the P1 generation में जो tall मिला हमें and F1 generation में जो tall मिला they both were different when he was observing the pea plant. And what did he thought कि ये different क्यों है? Because F1 के जो tall plants हैं they are tall as well as dwarf plant, right? F1 में हमें क्या मिल रहा है? T and T, तो tall भी है and dwarf भी है and that is the reason ये जो parental generation P1 है ये tall plants will be different than this first filial generation के plants, okay? They will be tall but they will be different. Now depending upon the observation of the F1 generation, ठीक है, F1 generation observe करने के बाद मेंडल ने कंक्लूड किया कि जो सारे फैक्टर्स होते हैं टॉल प्लांट के दे आर डोमिनेंट ओवर द फैक्टर्स ऑफ द ड्वार्फ प्लांट. आई टोल्ड यू ना, अगर एक कैपिटल टी एंड एक स्मॉल टी दिखेगा विच फैक्टर विल यू कंसिडर? यू विल ऑलवेज कंसिडर द डोमिनेंट कैरेक्टर बिकॉज दैट कैरेक्टर विल अपियर इन द नेक्स्ट जनरेशन वाइल रिसेसिव कैरेक्टर विल नॉट अपियर इन द नेक्स्ट जनरेशन. ओके, तो यहाँ पे उन्होंने क्या बोला, टॉल प्लांट जो डोमिनेंट कैरेक्टर है दैट they were dominant over the dwarf plant, right? And though all the plants in the F1 generation में हमें सारे plant tall मिले तो they will contain the factor which will be responsible for dwarfness, that is the shortness of the plant. That is, though the phenotype of F1 plant is tall, their genotype is mixed. Phenotype means what? External appearance तो उनका tall होगा पर उनके पास genes present होंगे which will be therefore tall as well as short. उनका जो genotype होगा that will be mixed. Mixed means genotype will be T and T. Phenotype मतलब external appearance. आपको वो दिखेगा तो tall पर उसके पास genes present होंगे दोनों tall and dwarf for both. Okay? Now phenotype means what? External appearance or visible characteristics of organism. Okay? For example, टॉलनेस और ड्रॉफनेस ऑफ द प्लांट. वेर एज जीनोटाइप्स क्या होता है? पेयर ऑफ जीन्स विच आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द विजिबल कैरेक्टरिस्टिक्स. फॉर एग्जाम्पल वॉट, सपोज आपको विजिबल कैरेक्टर दिख रहा है वो टॉल है तो आप टॉल को किससे रिप्रेजेंट करोगे? विथ कैपिटल टी, राइट? तो कैपिटल टी आपका जीनोटाइप होगा. ओके, नाउ जीनोटाइप ऑफ P1 मीन्स पैरेंटल जनरेशन 1, वहाँ पे टॉल प्लांट इज TT and produce only one type of gamete T. See, tall plant is TT and they will produce a gamete with only T, right? See, genotype of F1 tall plant is TT and it produces two types of gamete T and T, right? जब आप parental generation का genotype देखोगे तो आपको सिर्फ एक gamete मिलेगा T, but जब आप F1 generation का देखोगे तो you will get two gametes, कैपिटल टी एंड स्मॉल टी. सी, P1 जनरेशन है, यहाँ पे आपके पास गैमेट्स है, जीनोटाइप TT है एंड गैमेट में सिर्फ आपको एक सिंगल टी मिलता है डोमिनेंट कैरेक्टर. बट जब आप F1 जनरेशन का आगे करोगे तो यू विल गेट कि इसमें मिक्स्ड कैरेक्टर्स है, कैपिटल टी एंड स्मॉल टी बोथ, राइट? तो पैरेंटल जनरेशन 2 हम स्टडी करेंगे. पैरेंटल जनरेशन 2 में आप क्या करोगे, जो भी आपको फर्स्ट फीलियल जनरेशन में मिलेगा, सपोज इट इज़ टॉल ना, तो यू विल जस्ट डुप्लीकेट दैट. इट मीन्स व्हाट, यू विल डू द सेल्फिंग ऑफ द फर्स्ट फीलियल जनरेशन इन पैरेंटल जनरेशन 2. एंड जब आप पैरेंटल जनरेशन 2 के बाद फिनोटाइप लिखोगे तो यू गॉट देयर टॉल प्लांट्स, राइट? एंड उसका जीनोटाइप यू विल, जीनोटाइप क्या मिला हमें? टीटी. तो टीटी एंड टीटी. इसके बाद हम गैमेट्स में TNT लिखा हमने. देन दिस सेकेंड फिलियल जनरेशन यू विल रिप्रेजेंट बाय पुनेट स्क्वायर मेथड. ओके, वी विल स्टडी दैट अहेड. ओके, जीनोटाइप ऑफ F1 टॉल प्लांट इज TT एंड इट प्रोड्यूसेस टू टाइप्स ऑफ गैमेट TNT, राइट? एंड दस बेस्ड ऑन दिस वी कैन से दैट इन केस ऑफ टॉल प्लांट ऑफ F1 एंड P1 जनरेशन, दो दे शो सिमिलर फिनोटाइप, देयर जीनोटाइप्स आर डिफरेंट. इट मीन्स वॉट,
सी पैरेंटल जनरेशन का जो प्लांट होगा एंड फर्स्ट फिलियल जनरेशन का जो प्लांट होगा दे विल लुक टॉल, मीन्स देयर फिनोटाइप विल बी टॉल, पर जीनोटाइप में डिफरेंस होगा. जो पैरेंटल जनरेशन का प्लांट है उसके जीन्स के अंदर सिर्फ टॉल जीन प्रेजेंट, गैमेट प्रेजेंट होगा, सिर्फ एक टी टॉल गैमेट. पर जब आप फर्स्ट फिलियल जनरेशन में, आपने लिखा क्या है वहाँ पे टी एंड टी, इट मीन्स वॉट, उसके पास दो गैमेट प्रेजेंट होगा, एक गैमेट फॉर टॉलनेस एंड दूसरा गैमेट फॉर ड्रॉफनेस. ओके, सो दिस वॉज द कंक्लूजन आफ्टर फर्स्ट स्टडिंग अबाउट फर्स्ट फिलियल जनरेशन F1. नाउ सेकेंड फिलियल जनरेशन में देखो, सेकेंड फिलियल जनरेशन आप कैसे स्टार्ट करोगे, वॉट एवर यू गेट इन फर्स्ट फिलियल जनरेशन आप वहाँ पर उसकी सेल्फिंग करोगे, सेल्फी लोगे, तो यू विल गेट टू थिंग्स द सेम थिंग, यू विल डुप्लीकेट दैट. तो आपको फर्स्ट फिलियल जनरेशन में क्या मिला था, टी टी, राइट? तो आप इसका क्या करोगे, टी टी करोगे, यू आर डूइंग द सेल्फिंग. ओके, अब ये टी टी से आपको क्या मिलेगा, सी आई विल जस्ट शो यू द टेबल. आपने यहाँ पे सेल्फिंग की, आपको फिनोटाइप मतलब प्लांट कैसा मिला है, टॉल मिला है, तो यू विल राइट द फिनोटाइप एज टॉल. अब इसके जीनोटाइप में आई टोल्ड यू दे विल हैव बोथ द गैमेट्स, कैपिटल टी एंड स्मॉल टी, तो इसके जीनोटाइप में यू विल राइट टी टी एंड टी टी, राइट? वी हैव गॉट हियर. देन गैमेट्स इसमें कौन से हैं, कैपिटल टी एंड स्मॉल टी, टू गैमेट्स. अब सेकेंड फिलियल जनरेशन में यू विल मेक दिस टाइप ऑफ बॉक्स. पहले वाले इसमें आप लिखोगे मेल गैमेट एंड फीमेल गैमेट, एंड देन यू विल राइट दिस गैमेट्स टी एंड टी, तो टी एंड टी, टी एंड टी, टी एंड टी. नाउ हाउ यू विल मेक अ क्रॉस आउट ऑफ दिस, सी आपने ये बनाया है टेबल, यहाँ पे आपने मेल एंड फीमेल गैमेट लिख दिया. ओके, मेल एंड फीमेल, देन टी एंड टी, टी एंड टी. सी आई विल मेक अ टेबल हियर एंड आई विल शो यू हाउ टू मेक अ क्रॉस. टी एंड टी हमें मिला है, राइट? यहाँ पे भी टी एंड टी आएगा. ओके, यहाँ पे आप मेल एंड फीमेल लिखोगे. नाउ टेल मी वन थिंग, व्हेन यू क्रॉस मल्टीप्लाई दिस एंड दिस व्हाट यू विल गेट, यू विल गेट टी एंड टी, राइट? बोथ आर सेम. एंड देन व्हेन यू क्रॉस मल्टीप्लाई दिस with this what you will get t and small t, because yahan pe small t hai. When you multiply this small t with this capital T, what you will get, capital T and small t, right? And when you multiply this thing with this, what you will get, small t and small t. So I hope you have understood aapko kaise multiply karna hai. Abhi yahan pe jo bhi gamete present hoga you have to multiply with this, this, and agar yahan pe aur bhi present honge aage you will multiply with that. And this is how you will multiply and you will write here. Okay, now अभी आप ये बताओ यहाँ पर tallness, and I told you अगर एक dominant and एक recessive character आपको show करेगा you will always go with the dominant character because it will appear in the next generation, right? तो यहाँ पर capital T यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है. It means what, you will get three tall plants and one dwarf plant, okay, in the second generation. तो you will write a ratio of 3:1, 3 tall and 1 dwarf plant. Okay, now see where were we. हाँ, second generation में, in the second filial generation F2 both, that is tall and dwarf types of plants appeared. Okay, tall plant भी मिला, 3:1 ratio देखा ना हमने, तो 3 tall plant and 1 dwarf plant मिला, right? So according to the data collected by Mendel, 929 pea plants में से 705 plants were tall and 224 plants were short. Okay, तो वो कितने pea plant पे स्टडी कर रहे थे, 929 पे, जिसमें से उन्हें 705 tall मिले and 224 plants short मिले. Okay, thus the phenotypic ratio of this plant is 3:1, 3 tall and 1 dwarf, right? And the genotypic ratio is 1:2:1. एक था वो पूरा डोमिनेंट था, दो था विच वॉज डोमिनेंट एज वेल एज रिसेसिव, एंड एक था जो रिसेसिव था. सो फिनोटाइपिक रेशो मतलब देखने में
हमें तीन प्लांट टॉल एंड एक ड्रॉफ मिलेगा. एंड जेनेटिकली इफ यू गो जीनोटाइप अगर आप देखोगे तो उसमें से एक प्लांट जो होगा दैट विल ओनली हैव द गैमेट्स फॉर टॉलनेस. एक दो होंगे जिनके पास टॉलनेस एज वेल एज ड्रॉफनेस, दो गैमेट्स प्रेजेंट होंगे. एंड एक ऐसा प्लांट होगा जिसके पास सिर्फ ड्रॉफनेस वाला मतलब रिसेसिव गैमेट्स प्रेजेंट होंगे. सो जीनोटिपिक रेशियो इज 1:2:1. ओके, दस हम बता सकते हैं कि एफ टू जनरेशन जो है फिनोटिपिकली देर आर टू टाइप्स ऑफ प्लांट, राइट. फिनोटिपिकली दो टाइप के प्लांट मिलेंगे पर जीनोटिपिकली थ्री टाइप ऑफ प्लांट मिलेंगे. ओके, एंड दिस टाइप्स आर शोन इन द फॉलोइंग टेबल. एफ टू में प्योर डोमिनेंट, प्योर डोमिनेंट मतलब उसमें रिसेसिव एक भी प्रेजेंट है क्या, नहीं ना. तो प्योर डोमिनेंट में टी टी आ गया. एंड आई टोल्ड यू टू टाइप्स होते हैं, होमोजाइगस एंड हेटरोजाइगस. तो ये कैसा होगा, इट विल बी होमोजाइगस बिकॉज इसका सिमिलर स्ट्रक्चर होगा एंड शेप होगा. तो इट इज़ टॉल प्लांट प्योर डोमिनेंट. नाउ प्योर रिसेसिव की आप बात करोगे तो इसमें डोमिनेंट कैरेक्टर्स नहीं आएंगे, सिर्फ स्मॉल टू गैमेट्स आएंगे, टू टी. ओके, दिस आर ड्रॉफ प्लांट्स, दिस आर ऑल्सो होमोजाइगस बिकॉज बोथ द गैमेट्स आर सेम. थर्ड वन इज हाइब्रिड प्लांट जिसके पास टॉलनेस एज वेल एज ड्रॉफनेस दोनों के जीन्स प्रेजेंट होंगे. तो इसको हम बोलेंगे, बट दे विल अपीयर टॉल ओनली, फिनोटाइप विल बी टॉप, दे विल जस्ट हैव द जीन फॉर ड्रॉफनेस एज वेल एज टॉलनेस. ओके, इसको हम बोलते हैं हेट्रोजाइगस बिकॉज एक कैपिटल एक डोमिनेंट है एंड एक रिसेसिव है, राइट. सो आई होप यू हैव गॉट प्योर डोमिनेंट प्योर रिसेसिव एंड हाइब्रिड प्लांट किसको बोलते हैं. ओके, सो आई होप यू आर क्लियर विद द मोनोहाइब्रिड क्रॉस. मोनोहाइब्रिड क्रॉस में आई जस्ट एक्सप्लेन यू वन थिंग. Now see what we have studied for monohybrid cross, okay? हमने एक टॉल प्लांट लिया था एंड एक शॉर्ट प्लांट लिया था, राइट. एंड उसके पास दो गैमेट्स थे फॉर टॉलनेस, दो गैमेट फॉर शॉर्टनेस. दिस वॉज द फिनोटाइप. फिनोटाइप वॉज टॉलनेस एंड रफनेस. ओके, दिस इज द जीनोटाइप. दिस इज द जीनोटाइप. गैमेट्स में हमें क्या मिला, वी गॉट वन गैमेट एस टी एंड वन गैमेट एस स्मॉल टी. फर्स्ट पीलियल जनरेशन हमें क्या मिला, टी एंड टी, राइट. दिस इज द फर्स्ट पीलियल जनरेशन वी गॉट. दिस इज हाउ वी गॉट द फर्स्ट पीलियल जनरेशन. इसके बाद हमने क्या देखा, अब पी टू जनरेशन. दिस वॉज द पी वन जनरेशन, पैरेंटल वन जनरेशन. ओके, आई होप यू आर क्लियर विद द पैरेंटल वन जनरेशन. अब पी टू जनरेशन में हमें क्या मिला, हमें पी टू जनरेशन स्टार्ट करने से पहले वी हैव टू डू द सेल्फिंग ऑफ वॉट वी हैव गॉट इन द एफ वन जनरेशन. तो एफ वन जनरेशन में हमें मिला था टी टी एंड सो वी हैव डन द सेल्फिंग फॉर दिस. इसके बाद अब क्या होगा, हियर यू विल गेट टू गैमेट्स, राइट. गैमेट्स ऑफ दिस इज द जीनोटाइप. एंड अगर आप गैमेट की बात करोगे तो हियर यू विल गेट टू गैमेट्स, टी एंड टी, यहाँ पे भी टी एंड टी. तो व्हाट इज द एफ टू जनरेशन विच यू विल गेट, फॉर दैट यू नीड टू डू पुनेट स्क्वायर विच इज़ ऑल्सो कॉल्ड एज एफ टू जनरेशन. इसके लिए आई टोल्ड यू विल हैव टू मेक अ टेबल राइट लाइक दिस, राइट. एंड वॉट यू विल राइट हियर, बोथ द गैमेट्स टी टी and TT टी, एंड यहाँ पे मेल गैमेट एंड फीमेल गैमेट. एंड मेन यू डू द क्रॉसिंग यू विल गेट इट एज TT टी टी एंड टी एंड यर स्मॉल टी एंड टी, राइट. सो यहाँ पे हमें रेशो क्या मिला, 3:1. 3:1 इज़ द फिनोटिपिक रेशो, मतलब आपको एक्सटर्नल अपियरेंस अगर आप देखोगे तो तीन प्लांट आपको टॉल मिलेंगे एंड वन प्लांट आपको ड्रॉफ मिलेगा. ओके, सो एंड जीनोटिपिक रेशो अगर आप देखोगे तो पहला जो आपको क्रॉसिंग ओवर दिख रहा है उसमें आपको टी एंड टी मिला है एक में, तो यू कैन से दिस इज वन रेशो. देन यू गॉट टू एज टी एंड टी, तो यू कैन राइट 1:2:2 एंड वन यू गॉट रिसेसिव, राइट. तो 1:2:2:1. सो दिस इज द जीनोटिपिक रेशो. ओके, सो आई होप यू आर क्लियर विद दिस हाउ टू डू द मोनोहाइब्रिड क्रॉस.
नाउ लेट्स स्टडी अबाउट डाई हाइब्रिड क्रॉस क्या होते हैं. ओके, नाउ डाई हाइब्रिड क्रॉस में हम दो पेयरिंग लेंगे कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स के. ओके, मोनो हाइब्रिड में हमने एक पेयर लिया था, अब यहाँ पे हम दो पेयर लेंगे. ओके, मेंडल परफॉर्म्ड मोर एक्सपेरिमेंट्स ऑन हाइब्रिडाइजेशन इन विच ही कंसिडर्ड मोर देन वन पेयर ऑफ कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स. ओके, तो मोनो हाइब्रिड में हमने सिर्फ हाइट लिया था, डाई हाइब्रिड में सी वॉट वी विल टेक. He brought about a cross between pea plant producing round and yellow colored seed. तो एक seed color of the seed हो गया and दूसरा क्या हो गया and pea plant with wrinkled and green colored seed. ठीक है, तो एक ऐसा seed लिया है जो round and yellow है dominant, दूसरा ऐसा लिया है जो wrinkled and green है recessive. अब यहाँ पे दो pair of contrasting characters के बीच में क्या होगा, cross होगा. One is कलर ऑफ द सीड एंड द शेप ऑफ द सीड, राइट. दो कैरेक्टर्स हो गए मेंडल के, इसलिए इसको हम बोलते हैं डाई हाइब्रिड क्रॉस. ठीक है, हेंस इट इज कॉल्ड एज डाई हाइब्रिड क्रॉस. नाउ पैरेंटल जनरेशन P1 में मेंडल ने सिलेक्ट किया था पी प्लांट विच वर प्रोड्यूसिंग राउंडेड येलो सीड्स एंड व्रिंकल्ड ग्रीन सीड्स, राइट. तो राउंड इज द कलर ऑफ द सीड, सॉरी राउंड इज द शेप ऑफ द सीड एंड येलो इज द कलर ऑफ द सीड. तो दो कैरेक्टर्स हो गए यहाँ, इट इज़ फॉर डोमिनेंट कैरेक्टर एंड व्रिंकल इज द शेप ऑफ द सीड एंड ग्रीन इज द कलर ऑफ द सीड. सो दिस आर द रिसेसिव कैरेक्टर्स. अब इन दोनों के बीच में वी विल डू द क्रॉसिंग ओवर एंड इसलिए इसको क्या बोलते हैं, डाई हाइब्रिड क्रॉस. ओके, सो जस्ट सी हाउ इट विल गो. पैरेंटल जनरेशन P1 हो गया. फिनोटाइप मतलब उसका एक्सटर्नल अपीरियंस कैसा होगा. राउंडेड येलो सीड लिया है और एक व्रिंकल्ड ग्रीन लिया है. ना राउंड इज अ वॉट, राउंड इज अ डोमिनेंट कैरेक्टर, तो इसको हम कैपिटल लेटर से शो करेंगे एंड येलो इज ऑल्सो अ डोमिनेंट कैरेक्टर तो कैपिटल लेटर्स. ओके, तो RR एंड YY इसके जीनोटाइप हो गए एंड व्रिंकल्ड बिकॉज दे आर रिसेसिव कैरेक्टर तो ये सारे किसमें होंगे, स्मॉल लिखेंगे हम. ओके, तो स्मॉल R एंड स्मॉल Y. सो व्हेन यू विल सी द गैमेट, गैमेटोजेनेसिस प्रोसेस के बाद क्या आ जाएगा, सिर्फ एक राउंड कैरेक्टर के लिए एक R गैमेट एंड येलो के लिए एक Y गैमेट. तो RY एंड यहाँ पे भी स्मॉल R एंड स्मॉल Y. आफ्टर गैमेटोजेनेसिस प्रोसेस यू आर गेटिंग ओनली वन गैमेट फॉर वन कैरेक्टरिस्टिक. ओके, नाउ फर्स्ट फिलियल जनरेशन में क्या होगा, R स्मॉल, फर्स्ट यू विल राइट अबाउट दी शेप एंड देन यू विल राइट अबाउट दी कलर. ओके, तो पहले R मीन्स राउंड हो गया, यहाँ पे R क्या हो गया, व्रिंकल्ड. तो यू रोट RR and then yellow and green, yellow and green. So this is the first filial generation you got after crossing over between rounded yellow seed and wrinkled green seed. Okay, ab yahan pe hame phenotype kya mila F1 generation mein, you can say abhi hum dominant characters hi likhte hai na, because that appear in the next generation. To yahan pe aap round and yellow seed loge, you will just neglect the recessive character. Theek hai, so you got rounded yellow seed. Now you will do the selfing of this फर्स्ट फिलियल जनरेशन पैरेंटल जनरेशन 2 में. ठीक है, तो फिनोटाइप आपको क्या मिला है, राउंडेड येलो सीड. तो यू विल जस्ट डू द सेल्फिंग, तो राउंड येलो सीड, राउंड येलो सीड. ओके, जीनोटाइप क्या हो गया इसका, दिस इज द जीनोटाइप RY RR YY, राइट. सो यू विल राइट इट 2 times. अब आपको इसमें से गैमेट्स क्या मिलेंगे, इफ यू सी गैमेट्स, तो सी यू गॉट RR YY RR YY, राइट. तो इसमें से आपको कितने गैमेट्स मिल सकते हैं, सी वन कैन बी RY, तो एक RY लिख दिया, एक हो सकता है स्मॉल R एंड स्मॉल Y, राइट. ये हो गया, एक हो सकता है स्मॉल R एंड स्मॉल Y, सॉरी स्मॉल R एंड स्मॉल Y हो गया, एक हो सकता है कैपिटल वाई एंड एक स्मॉल आर एंड देन RY. राइट, दिस आर थिंग्स विच कैन बी ऑब्जर्व. वेट, आई विल शो यू वन मोर टाइम हाउ इट इज डन. ओके, सी RR YY एंड Y. तो वॉट यू कैन डू, पहले आप क्या करोगे, जस्ट स्टार्ट विथ RY. ओके, राइट, RY, दिस इज द कैपिटल Y. ओके, RY, देन राइट दिस R, कैपिटल R एंड स्मॉल Y. तो ये दो हो गया, देन राइट स्मॉल R एंड कैपिटल Y,
small r and small g. So this is the four characters you got, right? See, ry, then ry, right? Got the four. तो सेम चीज़ ही आपने किया, तो दैट विल गेट रिपीटेड. तो यू विल गेट दिस एट गैमेट्स. ओके, आई होप यू हैव अंडरस्टूड. सो दिस इज हाउ यू विल गेट द गैमेट्स. अब सेकेंड फिलियल जनरेशन में हम पुनेट स्क्वेयर करते हैं, राइट? सो यू विल ड्रॉ दिस टेबल ऑफ दिस गैमेट्स विच यू हैव गॉट. तो यू विल राइट फोर गैमेट्स हियर एंड फोर हियर. ओके, नाउ जस्ट सी हाउ यू विल डू द क्रॉसिंग ओवर. आपने लिख दिया है कैरेक्टर्स, तो यू विल फर्स्ट मल्टीप्लाई दिस आर वाई with this ry, so you will write rr and yy, then this ry with this ry, so two capital R, one capital Y and one small y, right? Then this ry with this, so you will get one capital R, one small r and two capital Y, right? Then this one with this, one capital R, one small y, one capital Y, one small y, right? होप यू हैव अंडरस्टूड दिस. नाउ सेकेंड में क्या होगा? सेकेंड में दिस आर वाई एंड दिस आर वाई, तो यू विल गेट आर आर, टू कैपिटल आर, वन कैपिटल वाई एंड वन स्मॉल वाई, राइट? देन दिस आर वाई विथ दिस आर वाई, तो यू विल गेट टू कैपिटल आर एंड टू स्मॉल वाई. देन दिस सेम थिंग विथ दिस, वन कैपिटल आर, वन स्मॉल आर, वन कैपिटल वाई, वन स्मॉल वाई. Then with this, one capital R, one small r and two capital Y, right? So this is how you will do the crossing for the same thing. Now अभी इसके साथ देखोगे आप तो just see. This is small r and y. You will do a crossing with this one, so you will get one capital R, one small r, one capital Y and also one capital Y, so two capital Y's okay, right? Then the same thing you will do with this, one capital R, one small r, one capital Y, one small y, right? Same thing you will do with this, one capital R, two capitals, two small r and two capital Y. Then same thing with this, so two small r, one capital Y and one small y, right? Then with the last one, what you will do? Small r and small y, so one capital R, one small r, one capital Y and one small y, right? Same thing with this one, capital R, small r and two small y. Same thing with this thing, so two small r, one capital Y and one small y. Same thing with this, so two small r and two small y, right? So I hope you have understood how you will do the crossing over. I want you to practice this on your own. Just write this four gamut and this four gamut and try to do the crossing over. Okay, नाउ आफ्टर डूइंग दिस क्रॉसिंग ओवर, जैसे हमने 3:1 फिनोटाइप एंड 1:2:1 का रेशो निकाला था, सेम वे वी हैव टू कैलकुलेट हियर ऑल्सो फॉर दिस डाई हाइब्रिड क्रॉस. ओके, सो सी आप यहाँ पे क्या निकाल सकते हो रेशो. यू नीड टू सी कि कौन से कैरेक्टर्स आए अपियर हुए हैं यहाँ पे. ओके, तो सी एक तो ये हो गया जिसमें सारे कैरेक्टर्स कैपिटल है, वेर यू कैन सी द सेम थिंग नो वेर. So this is one character, you can write here one. Okay, now see the second thing, two capital R, ek capital Y and ek small y. Can you see? This is the same thing, right? So ye ek ho gaya and so you can write here one. Okay, now next check for this, one capital R, one small r and two capital Y. So this is the thing, right? And then check for this, capital R, small r, capital Y and small y, right?
सो यहाँ पे रेशो क्या आएगा, आई विल जस्ट शो यू एंड देन वी विल कैलकुलेट दिस, यू विल अंडरस्टैंड दैट क्लियरली. ओके सी, आई होप यू हैव अंडरस्टूड दिस कैलकुलेशन, हाउ टू कैलकुलेट दिस एफ टू जनरेशन, हाउ टू डू द क्रॉसिंग ओवर. ओके नाउ ड्यूरिंग गैमेट फॉर्मेशन पी वन जनरेशन में क्या किया हमने, बिकॉज द पैर ऑफ गैमेट्स दे सेपरेट इंडिपेंडेंटली, दैट इज आर आर वाई वाई प्लांट्स, ओनली आर वाई टाइप गैमेट्स आर फाउंड एंड नॉट आर आर एंड वाई वाई, दैट इज वॉट दे आर टेलिंग, आर आर वाई वाई एंड आर आर वाई वाई. तो वी ओनली गॉट इट एज आर आर एंड वाई वाई, राइट, वही बोला है वहाँ पे. ओके नाउ सिमिलरली जब ये आएगा स्मॉल आर एंड स्मॉल वाई, सिर्फ एक आर एंड एक वाई, दो गैमेट्स ही आएंगे. ओके जस्ट द सेम वे वी स्टडीड इन मोनोहाइब्रिड क्रॉस, ठीक है, गैमेटोजेनेसिस के बाद अगर दो आपको गैमेट्स दिख रहे हैं, दैट टू गैमेट्स विल अपियर ओनली वंस. ओके इसलिए वी कैन से दैट ईच पेयर ऑफ जीन इज रिप्रेजेंटेड इन द गैमेट बाय ओनली वन जीन फ्रॉम दैट पेयर, ठीक है, कितने भी गैमेट्स होने दो, ओनली वन जीन विल रिप्रेजेंट दैट गैमेट. ओके नाउ बेस्ड ऑन द कंक्लूजन फ्रॉम द मोनोहाइब्रिड क्रॉस, मेंडल ने एक्सपेक्ट किया था कि एफ टू जनरेशन जो है डाईहाइब्रिड क्रॉस का, प्लांट विल प्रोड्यूस राउंडेड येलो सीड्स, ठीक है, मेंडल को क्या लगा, राउंडेड येलो सीड्स मिलेंगे उनको, एंड ही वॉज प्रूव्ड राइट, बिकॉज राउंडेड येलो सीड्स वर डोमिनेंट कैरेक्टर्स, राइट, तो उन्होंने प्रूव कर दिया कि हमेशा डोमिनेंट कैरेक्टर ही नेक्स्ट जनरेशन में आएगा, रिसेसिव कैरेक्टर्स नेक्स्ट जनरेशन में नहीं आते. ओके एंड दो द जीनोटाइप ऑफ द प्लांट वॉज आर आर वाई वाई, उनका फिनोटाइप वॉज लाइक द पेरेंट्स प्रोड्यूसिंग राउंडेड येलो सीड्स, राइट, दिखने में तो वो डोमिनेंट ही थे, राउंडेड येलो सीड्स ही आ रहे थे, पर उनके जीनोटाइप के अंदर यू कैन सी वेरियस वराइटीज, राइट, एंड बिकॉज येलो कलर इज डोमिनेंट ओवर ग्रीन एंड राउंड शेप इज डोमिनेंट ओवर रिंकल्ड, सिर्फ डोमिनेंट कैरेक्टर्स ही दिखेंगे. ओके एंड ड्यू टू द कॉम्बिनेशन ऑफ दिस टू डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक्स इन द एफ वन जनरेशन, दिस प्लांट्स वी कॉल देम एज डाई हाइब्रिड प्लांट्स. ओके सो लेट्स जस्ट कैलकुलेट दिस डाई हाइब्रिड क्रॉस का रेशो, हाउ इट विल अपियर. सी, पहला वाला जो आपको दिख रहा है कैपिटल आर एंड कैपिटल वाई, यू कैन जस्ट सी इट वंस, तो यू विल राइट इट एज वन. ओके नाउ नेक्स्ट सी दिस टू कैपिटल आर, वन कैपिटल वाई एंड वन स्मॉल वाई, तो दिस आर टू, वन एंड टू, तो यू विल राइट इट एज वन इज टू टू. ओके देन सी द थर्ड वन, वन कैपिटल आर, वन स्मॉल आर एंड टू कैपिटल वाई, कैन यू सी दिस समवेयर, सो दिस इज द वन वेर यू कैन सी एंड so we'll write it as 2. Okay, then see this capital R, small r, capital Y and small y. So here it is, right? So they are 3, 4, right? 4 ho gaye, 1, 2, 3 and 4. So yahan pe ratio aa gaya 4. ओके देन चेक फॉर द नेक्स्ट थिंग विच आर देयर, टू कैपिटल आर एंड टू स्मॉल वाई, तो टू कैपिटल आर टू स्मॉल वाई नहीं है, तो यू विल राइट इट एज वन. ओके देन चेक फॉर दिस वन कैपिटल आर, वन स्मॉल वाई एंड टू स्मॉल वाई, सो दिस इज द थिंग, तो यू विल राइट इट एज टू. ओके नाउ चेक फॉर दिस टू स्मॉल आर, वन कैपिटल वाई एंड वन स्मॉल वाई, हियर इट इज, तो यू विल राइट इट एज टू. ओके एंड दिस इज वन, तो वन, एंड दिस इज ऑल्सो वन, तो वन. ओके तो यू कैन से कि जीनोटिपिक रेशियो ऑफ डाई हाइब्रिड क्रॉसेस वन इज टू, टू इज टू, टू इज टू, फोर इज टू, वन इज टू, टू इज टू, टू इज टू, वन इज टू वन. ओके नाउ यू डू नॉट नीड टू रिमेंबर दिस थिंग, this is just the journal knowledge or this is just the basic which I have taught you and you should know how to write the ratio, this is not included in the syllabus. Okay, you just need to know the dihybrid ratio, how it is calculated. Okay, so I hope you have understood how you will calculate this ratio. So we are done with the dihybrid and monohybrid cross.
Now we will study about some genetic disorders which appears due to the defect which are present in the genes. Okay, so we will study this in the next lecture. It is an interesting part. You will come to know and you will get many knowledge on various diseases after studying this genetic disorder. Okay, so I hope you are clear with monohybrid and dihybrid cross, how they are done. Thank you everyone.